ये देखिए सर, ये पंप आया है हमारे पास। इसमें हमने हॉक का लगा हुआ था, इसमें एआर का लगाया है। भाई जी आए हैं मथुरा से, ठीक है जी। तो ये अभी इन्होंने नया किया है, ठीक है। हाँ, नंबर 1 काम अगर कहीं होता है अगर इस मार्केट में तो बंद कर दे, 1 मिनट बंद कर। अब बोलो सर। अगर कोई सबसे नंबर 1 काम कहीं है और ईमानदारी काम है तो भैया के पास। थैंक यू सो मच सर, आपका सपोर्ट के लिए यही चाहिए। ये सर अब हम चेक करने आ रहे हैं फॉर्म बोतल, ठीक है। चल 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 लगा। हाँ पतला कर, घुमा दे, वो देखो सर फॉर्म, ये देखो सर फॉर्म की क्वालिटी बस।